Hello everyone, so we are back with another video, and in this video we'll be talking about how did we choose BFSI as our most prominent market. BFSI is basically banking, financial services, insurance. BFSI. So like just for information of everybody, so BFSI, this industry has like one of the most regulated companies, right? It's banks, insurance companies, like people's money is involved. So this domain is a pretty difficult market to crack. Okay. And Cogni.ai has a very strong presence in this domain. So we'll be talking about how did we decide that we'll pursue BFSI domain as our most prominent market. So yeah, Aman. So batao kya puchna hai aaj, kya gyan de. So basically you tell me, like, how did we decide that we'll pursue BFSI, and then I'll ask questions to deep dive on that if required. So yaar dekho, BFSI starting happened by luck. It was pure luck. हम लोग बना रहे थे Cogni.ai, as all of you would also know, the registered company name is All In Call Research and Solutions Private Limited, right? All In Call. It's nothing to do with poker, nothing to do with call center. Essentially, when I was a part of IIT Bombay Desai City School of Entrepreneurship, taking some courses in that department, one of the course was marketing for entrepreneurs, and another course was technology venture creation. And as I told you, Kiar, in courses mein, the people who were teaching these courses, they were businessmen themselves. None of them were like academicians or research wale professors. They were businessmen. So unka premise simple tha: find a customer, find a problem that they are facing, solve that problem by building a product. So now the thing was ki hamare paas bhi matlab hame kuch banana tha, matlab we couldn't fool around and get a good grade. So and anyway, soham jo mera pichla co-founder tha, usko aur mujhe kafi entrepreneurship ka keeda tha. One problem statement we took was very simple ki yaar, aaj Swiggy hai, Zomato hai, Make My Trip hai, Ola hai, uske baad bhi ye sari itni apps hain, meri mummy mere ko call karti hai ki beta ye flight book kar do. Can we solve that problem? कि यार जो मिलेनियल्स हैं, हमारी जनरेशन के लोग, 90s बॉर्न वाले, एंड हमारे पेरेंट्स हमको कॉल करते हैं. सी कॉल करते हैं, कुछ बोलते हैं, इट्स नॉट अ प्रॉब्लम फॉर मी, उतनी कोई बात नहीं है. पेरेंट्स को हेल्प करना हमारा काम है, बट व्हाट इफ आई कुड एम्पावर देम. आज टेक्नोलॉजी वहाँ तक क्यों नहीं पहुँची है कि आज मम्मी मेरी खुद से बुक कर पाएं विदाउट हैविंग टू वरी अबाउट कि अरे अमन बिजी होगा काम में, बिकॉज शी हेजिटेट्स टू कॉल मी. उनको लगता है कि यार ये बिजी होगा तो. सो दैट इज़ वेयर वी स्टार्टेड कि कैन वी बिल्ड अ वॉइस बेस्ड सोल्यूशन, क्योंकि पेरेंट्स को कॉल मिलाना बहुत आराम से आता है. एक फ़ोन उठाया, नंबर मिलाया, जस्ट डायल ने जैसा किया है, तो कैन वी ऑटोमेट दैट कि यार एक सिंपल सा नंबर दे दिया, उस पर कॉल किया, हिंदी में बोला कि यार मुझे एक फ्लाइट बुक करनी है. वो पूछेगा कि कहाँ से बुक करनी है. सो आपने बोल दिया लेट्स से मुंबई. कहाँ जाना है आपको? लेट्स से दिल्ली. कितनी तारीख की चाहिए? तो हमारे पास ये 5 फ्लाइट्स हैं, आपको कौन सी बुक करनी है. एंड वहाँ पे कुछ तो पेमेंट वगैरह का सोचा नहीं था, फ्रेंकली हम वहाँ तक पहुँचे नहीं थे, बट एक वॉइस बेस्ड सोल्यूशन जिससे ये सब काम अपने आप हो जाए. एंड वेन वी शोड इट टू आर प्रोफेसर्स, उनका इमीडिएट सजेशन था कि यार देखो, सोल्यूशन तुम्हारा अच्छा है, टेक्नोलॉजी वगैरह तुम लोग केपेबल हो, कंप्यूटर साइंस के लोगों बना लोगे, बट द प्रॉब्लम इज कि यार इफ़ यू एक्वायर कस्टमर्स यू विल ब्लीड अ लॉट ऑफ मनी. लाइक B2C प्रोडक्ट है, मार्केटिंग करनी पड़ेगी, राइट कस्टमर सेगमेंट पे गूगल एड, फेसबुक एड, इंस्टाग्राम एड्स, ये सब चलाना पड़ेगा, राइट? सो इट विल रिक्वायर अ लॉट ऑफ कैपिटल एक्सपेंस. एंड सो फिर वो फंडिंग का गेम बन जाएगा कि यार आप उठाओ 5, 10, 15, 20 million dollars एंड फिर यू लूज मनी एंड यू बिकम अनदर लॉस मेकिंग स्टार्टअप, क्योंकि यूनिट इकोनॉमिक्स बैठेगी नहीं. कस्टमर एक्वायर करने में 5,000 रुपये लग रहा है, कस्टमर टिकट जो है फ्लाइट की बुक कर रहा है जिसमें 300 रुपये कमीशन मिल रहा है. जस्ट बिकम्स हार्डर, राइट? सो दैट वॉज द पॉइंट. एंड फिर वी सेड कि ठीक है सर, आप बताओ क्या करें. सो उन्होंने बोला वाई डोंट यू टेक दिस एंड टेक इट टू दी एंटरप्राइजेज विच हैव एक्वायर्ड कस्टमर्स. सो फॉर दैम इट बिकम्स अ क्रॉस सेल. एग्जिस्टिंग कस्टमर्स को उठा के उन्होंने दे दिया कि भाई आज हमारा ये सोल्यूशन भी अवेलेबल है. तो बोला भाई ठीक है, साउंड्स गुड, किस टाइप के एंटरप्राइजेस को के पास जाएं? तो उनका पॉइंट था बैंकिंग देख सकते हो, बैंकिंग इज अनदर कॉम्प्लेक्स डोमेन. भाई या तो आप ओला, उबर, स्विगी के पास भी जा सकते हो, बट हम लोग मुंबई में थे, मुंबई बेस्ड हैं, ये प्रोफेसर जो हैं इंडस्ट्री वेटरन्स हैं, इनके बैंकिंग वगैरह में कनेक्ट्स थे. प्रोफेसर देवदीप जो हैं, जैसे फॉर एग्जांपल उनके एक दोस्त सोसाइटी में रहते थे, वो एक्सिस बैंक में कुछ तो सीनियर पोजीशन पे थे. ही न्यू सम फोक्स एट HDFC बैंक. IIT बॉम्बे के इंक्यूबेशन सेंटर का SBI से कनेक्ट था. सो नेचुरल सी बात है यार, आपका जहाँ पे कनेक्ट्स है आप उस डायरेक्शन में प्रोग्रेस करने का ट्राई करोगे. द पाथ ऑफ लीस्ट रेजिस्टेंस, दैट इज वेयर वी मूव्ड. सो बस वही किया हमने. सम ऑफ दीज प्रोफेसर्स इंट्रोड्यूस, देवदीप सर ने एक्सिस बैंक में इंट्रोड्यूस कराया. इनफैक्ट एक्सिस बैंक, यू नो व्हेन वी वेंट देयर, उनको एक प्रेजेंटेशन दिखाया,
एंड उस प्रेजेंटेशन की जो लास्ट स्लाइड थी उसमें मेंशन था, मतलब सब कुछ दिखाया समझाया, लास्ट स्लाइड थी कि नेक्स्ट स्टेप्स में वट एवर वी विल बिल्ड द प्रोडक्ट और डू अ पायलट और समथिंग लाइक दैट, एंड उसके बगल में लिखा था ग्रेजुएट फ्रॉम कॉलेज, एंड दे नेवर सॉ अस अगेन. हमको भगा दिया वहीं पे कि यार कॉलेज के बच्चे कहाँ से आ गए, फटाफट निकले वहाँ से. ऑब्वियसली एक्सिस बैंक इज नाउ अ कस्टमर ऑफ आर्ट्स आफ्टर सेवरल ईयर्स. फिर HDFC बैंक में भी हम गए थे. HDFC बैंक में कुछ तो जूनियर लोग थे, उनको लगा कि यार ये स्टूडेंट्स आए हैं इनसे फ्री में काम करा लेते हैं. वी अंडरस्टूड कि यहाँ टाइम पास हो रहा है, तो वी सेट कि नहीं करना है काम. वी मेट येस बैंक. सो देवदीप सर का एक दोस्त येस बैंक में था AVP लेवल पे, डिजिटल टीम में या स्टार्टअप टीम में, आई डोंट रिकॉल एग्जैक्टली. इट्स बीन 5 and a half years नाउ. वी मेट ऑल ऑफ दीज पीपल इन February 2017, राइट, जब 4th 8th सेमेस्टर लास्ट सेमेस्टर चल रहा था. वही है, उसने समझाया दुनिया भर के फंडे, ज्ञान दिए कि यार AI ML ब्लॉकचेन फलाना फलाना. वी वर लाइक कि यार ये सोल्यूशन में इंटरेस्टेड हो कि नहीं हो, सो लाइक कि अभी तो नहीं इंटरेस्टेड है. ठीक है, SBI वी गॉट अ ब्रेक, राइट, व्हेन वी मेट. यू नो द SBI स्टोरी. सो देवदीप सर, सो एंटरप्रेन्योरशिप डिपार्टमेंट इज वन, व्हाट यू कॉल इस, क्या बोलेगे उसको, एक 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 डिपार्टमेंट है IIT बॉम्बे का. IIT बॉम्बे का इंक्यूबेशन सेंटर अलग है. सो डिपार्टमेंट ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप में क्या होता है कि आप कोर्सेज ले सकते हो, इंट्रोडक्शन टू एंटरप्रेन्योरशिप, मार्केटिंग फॉर एंटरप्रेन्योर्स, टेक्नोलॉजी वेंचर क्रिएशन, ये अलग हो गया. एंड वंस यू डिसाइड कि यार आप मेरे को स्टार्टअप करना है, तब आप एक जो कंपनी बना रहे हो दैट यू कैन गेट इंक्यूबेटेड एट साइन. IIT बॉम्बे का इंक्यूबेटर का नाम है साइन, SINE, सोसाइटी फॉर इनोवेशन एंड एंटरप्रेन्योरशिप. तो हम साइन इंक्यूबेट हो गए थे. ऑब्वियसली साइन इंक्यूबेशन के लिए यू नीड टू बी एन IIT बॉम्बे एलुमनाई, एटलीस्ट उस टाइम था. आई डोंट नो अभी क्या रूल्स हैं, वो हम दोनों थे. थोड़ा बहुत रिकमेंडेशन रेफरल चाहिए होता है, दे शुड फाइंड यू प्रॉमिसिंग. तो जो एंटरप्रेनरशिप डिपार्टमेंट के प्रोफेसर हैं, वी हैड स्ट्रॉन्ग बैकिंग फ्रॉम देम कि यार बंदों में पोटेंशियल है, इनको कुछ करना है. सो वैन वी गॉट इंक्यूबेटेड, IIT बॉम्बे का जो इंक्यूबेटर है साइन, उसका MOU था SBI से. MOU इज मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग. इट्स लाइक अ सॉफ्ट डॉक्यूमेंट यू साइन सेइंग कि यार हम एक पार्टनरशिप कर रहे हैं, दैट्स इट. दैट पार्टनरशिप मे और मे नॉट, इट्स नॉट अ बाइंडिंग पार्टनरशिप कि नहीं हमारा कोई स्टार्टअप आ रहा है तो आपको बिजनेस देना पड़ेगा, बट इट्स मोर लाइक एक सॉफ्ट पार्टनरशिप कर रहे हैं जिससे कि सारे एम्प्लॉयज दोनों साइड पर अनाउंस हो जाए कि यार हम दोनों साथ में काम कर रहे हैं. तो नेचुरली SBI हैड अ सॉफ्ट कॉर्नर फॉर साइंस स्टार्टअप्स. सॉरी, साइन के रेफरेंस से व्हेन वी मेट देम, दे लाइक दर सोल्यूशन. एंड शुरू में तो बोला कि यार आप जाओ कंपनी इनकॉर्पोरेट करो वगैरह वगैरह, टिपिकल जो होता है ना कॉर्पोरेट बिहेवियर. इट्स नॉट SBI स्पेसिफिक, इट्स अ टिपिकल कॉर्पोरेट बिहेवियर. लार्ज कंपनीज हैं, फ्रिक्शन होता है, उनके भी प्रोसेसेस होते हैं, दे हैव टू गेट 10 अप्रूवल्स एंड ऑल. फिर गवर्नमेंट एंटिटी है तो और भी है, टेंडर, करप्शन, ब्राइवरी, ये सब के पंगे होते हैं. फॉर्चुनेटली हमारे साथ अच्छा सीन था, जो उनके DGM थे उन्होंने बहुत सपोर्ट किया. उन्होंने पास्ट में साइन के दो स्टार्टअप्स को भगाया था. सो ही लिटरली टोल्ड अस कि यार तुमको भी भगाएंगे तो फिर साइन वाले मेरे से ऑफेंड हो जाएंगे कि यार SBI जो है पार्टनरशिप करके बैठा है और कुछ बिजनेस नहीं दे रहा है हमारे स्टार्टअप्स को. तो वो था. फिर उनकी जो चेयरमैन चेयरवुमेन थी अरुंधति भट्टाचार्य मैम, इट वॉज हर लास्ट ईयर, तो उनको भी काफ़ी, शी वॉज़ वेरी टेक सैवी, शी वॉज़ वेरी स्टार्टअप सैवी, एंड उनका लास्ट ईयर था. एंड 1st of July दैट ईयर 2017 बैंक का फाउंडेशन डे भी था, मतलब हर साल होता है फाउंडेशन डे, बट 1st July को फाउंडेशन डे था. सो वी वर एट द राइट प्लेस एट द राइट टाइम एंड वी गॉट बिजनेस फ्रॉम SBI इन ऑल ऑफ दैट अर्जेंसी दे हैड. SBI लाइक जायंट कैन नेवर मूव दैट फास्ट अनलेस दे हैव दैट काइंड ऑफ अर्जेंसी. सो दैट वॉज अ ब्रेक फॉर अस इन फाइनेंशियल सर्विसेज. एंड नाउ यू मे आस्क कि SBI के बाद क्या. सो SBI में जब हमारा ये हुआ ऑनबोर्डिंग, द DGM ऑब्वियसली गॉट क्वाइट अ लॉट ऑफ प्रेजेस विद इन द बैंक, हुएवर बॉट अस इन, राइट. उनके ऊपर GM थे, CGM थे, सबको काफ़ी बैंक में तारीफ हुई, वाहवाही हुई. CIO लेवल पे हमारा एक्सपोजर गया था, CIO एंड CTO लेवल पे. सो ऑल ऑफ दिस पीपल बिकेम हैप्पी एंड DGM फ्लोटेड एन ईमेल टू ऑल द स्टेट बैंक ग्रुप कंपनीज कि लुक वी हैव प्रोक्योर्ड दिस प्रोडक्ट फ्रॉम दिस कंपनी, अ चैटबॉट सोल्यूशन. एंड बाय द वे, हाँ, वन पॉइंट आई मिस्ड आउट, वी स्टार्टेड विद द प्रीमाइस ऑफ वॉइस बॉट, बट SBI वॉन्टेड अ चैट सोल्यूशन, नॉट वॉइस. सो दैट्स हाउ वी बिकेम अ चैट कंपनी मोर देन अ वॉइस कंपनी एज वी प्रोग्रेस्ड. अगेन कस्टमर फीडबैक के हिसाब से आप ट्रेड करते हो, मतलब आपके दिमाग में एक ताजमहल बनाना होता है, बट यू मे एंड अप बिल्डिंग जस्ट अ 2 BHK फ्लैट और मे बी समथिंग बिगर देन ताजमहल. आई एम जस्ट गिविंग एन एग्जांपल कि वी ऑल हैव आवर ओन इमेजिनेशंस कि मैं ऐसा करूंगा, मैं वैसा करूंगा, बट देन एट द एंड ऑफ द डे यू हैव टू डू वॉट कस्टमर इज पेइंग फॉर. सो SBI फ्लोटेड आर नेम टू SBI लाइफ इंश्योरेंस, SBI म्यूचुअल फंड, SBI जनरल इंश्योरेंस, SBI कैप सिक्योरिटीज, SBI कार्ड्स. सो SBI लाइफ इंश्योरेंस इमीडिएटली कॉल्ड अस. ये आई थिंक जुलाई अगस्त की बात होगी 2017. After we went live with SBI, September में SBI Life called us and onboarded us कि यार हम लोग भी, हमें भी solution चाहिए. We are evaluating partners. आप SBI के reference से आए हो तो आपको bank के processes, security guidelines, regulatory guidelines, legal aspects सब पता है. Plus bank ने आपसे price negotiate कर रखा है तो हमें वो सब दोबारा करना नहीं पड़ेगा. So that was a good entry point for us in SBI Life Insurance. So as you saw कि हम एक financial services company से दूसरे में आ गए. फिर SBI Mutual Fund ने हमें connect करा थोड़े time बाद. You yourself worked on their project.
फिर हम वी वेंट बैक टू आवर प्रोफेसर इन IIT बॉम्बे एंड सेड कि सर देखिए बैंक आ गया, SBI SBI लाइफ आ गया है, आप और कहीं कनेक्ट करा दो. सो प्रोफेसर कुसरे कनेक्टेड मी विद ICICI बैंक. सो यू रिमेंबर ही कनेक्टेड अस विद मधिवंदन सर. काफ़ी पहले की बात है, तुम्हारे आने से पहले का है, बट देन यू एंड आई ऑल्सो मेट हिम ऑगस्ट में सम टाइम. सो मधिवंदन सर इज द चीफ, ही वॉज द चीफ टेक्नोलॉजी एंड डिजिटल ऑफिसर ऑफ ICICI बैंक. सो मतलब बिग गाय राइट, यू कैन इमेजिन ICICI बैंक के CTO को कॉल करके सर बोल रहे हैं कि यार मधि मेरे स्टूडेंट्स हैं, तुमसे मिलना चाहते हैं, अभी टाइम दो. सो हाउ माई प्रोफेसर, प्रोफेसर आनंद कुसरे, एज आई टोल्ड मेनी ऑफ आर प्रोफेसर्स एट स्कूल ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप आर इंडस्ट्री वेटरन्स. सो प्रोफेसर आनंद कुसरे हु इज द लीड प्रोफेसर, मतलब हु इज लीडिंग दिस डिपार्टमेंट, ही इज वॉज द एक्स CEO ऑफ ICICI होम फाइनेंस. ही स्पेंट 30 years इन ICICI. सो ही न्यू ऑल द सीनियर लीडरशिप, चीफ टेक्नोलॉजी ऑफिसर हों या CEO संदीप बख्शी सर हों, सबको वो जानते हैं, एंड ही हैज बीन इन क्लोज रिलेशन विद ऑल दोज पीपल. सर इज लाइक मधि सर, संदीप बख्शी सर, ऑल ऑफ देम आर एक्टिवली इन्वॉल्व इन द बैंक राइट और इन रिलेटेड एंटिटीज. कुसरे सर इज 70 years ओल्ड एंड रिटायर्ड. सो आई अज्यूम, आई डोंट नो बट आई अज्यूम कुसरे सर एट सम पॉइंट माइट हैव बीन देयर सीनियर राइट. सो एक आउट ऑफ रिस्पेक्ट दीज पीपल अग्रीड टू मीट अस. आई मेट संदीप बख्शी सर हु इज करेंटली द ग्रुप CEO ऑफ ICICI, मतलब सारे ICICI बैंक के CEO हैं तो ICICI ग्रुप CEO हो गए. आई मेट मधि सर हु इज द चीफ टेक्नोलॉजी एंड डिजिटल ऑफिसर ऑफ ICICI बैंक, एंड नो डाउट वी गॉट फुट इन द डोर. मतलब आउट ऑफ कर्टेसी इंसान बोलता है कि चलो इवेल्युएट तो कर लेते हैं, धंधा देना दें, बिजनेस देना दें, एक बार प्रोडक्ट तो देख लेते हैं क्या है. प्रोडक्ट प्रॉमिसिंग लगा, टीम प्रॉमिसिंग लगी, तो बिजनेस हमें मिल गया. वी स्टार्टेड विद अ स्मॉल प्रोजेक्ट विद एन ICICI बैंक, एक छोटा सा 5 लाख के प्रोजेक्ट से चालू किया था फॉर अ बैंक विच स्पेंड्स मोर देन $1 billion इन टेक्नोलॉजी एवरी ईयर. 5 लाख का प्रोजेक्ट इज पीनट्स, बट वी गॉट फुट इन द डोर. एक बार एंट्री मिल गई हमें उनकी स्टार्टअप एंगेजमेंट टीम के थ्रू, एंड स्टार्टअप एंगेजमेंट टीम वर्क अंडर मधि सर. सो वो एक हमारा ICICI बैंक अनलॉक हो गया, ICICI बैंक से हमारा ICICI सिक्योरिटीज अनलॉक हो गया, फिर पूरा ICICI ग्रुप धीमे धीमे आता गया. अनदर मेंटर सॉ कि ICICI SBI में अच्छा कर रहे हैं, उन्होंने कोटक बैंक के, उनके एक दोस्त हैं कोटक प्राइवेट इक्विटी के CEO हैं जो रामाकृष्णा सर, यू नो, सो ही इंट्रोड्यूस अस टू रामकी सर, रामकी सर इंट्रोड्यूस अस टू सम अदर पीपल इन कोटक बैंक, एंड फिर कोटक बैंक में बिजनेस आ गया. कोटक बैंक गाइस इंट्रोड्यूस अस टू कोटक सिक्योरिटीज, कोटक सिक्योरिटीज इंट्रोड्यूस, फिर हमने कोटक जनरल को खुद ही रीच आउट कर लिया कि देखिए बैंक और स्टॉक ब्रोकिंग में काम कर रहे हैं, दे बिकेम आवर कस्टमर. कोटक लाइफ को हमने खुद रीच आउट करा, फिर ICICI सिक्योरिटीज के बाद हमारा ICICI पोटेंशियल म्यूचुअल फंड भी आ गया. सो जो उधर ICICI बैंक में सीनियर लोग हैं स्टार्टअप एंगेजमेंट टीम के, देयर फ्रेंड इज द चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर ऑफ ICICI पोटेंशियल म्यूचुअल फंड. मतलब फ्रेंड तो ऐसा होता है, प्रोफेशनल फ्रेंडशिप ही हो जाती है. दो अलग सब कंपनीज हैं, उधर हमें बिजनेस मिल गया. यू रिमेंबर राइट, 1 अप्रैल को जब 2020 में जब कोविड हुआ था, कोविड मार्च एंड में हुआ है, और 1 अप्रैल को सुबह आशीष करुणाकरन सर ने हमारा प्रपोजल हमसे डिस्कशन किया, शाम को प्रपोजल पे अप्रूवल दिया था. इट वॉज दैट फास्ट बिकॉज दे हैड बैंक का रेफरेंस. सो दैट्स हाउ वी एक्सपेंडेड. नाउ मधि सर विच इज द CTO ऑफ ICICI बैंक, आई टोल्ड यू ही मूव टू IDFC फर्स्ट बैंक एज द चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर. IDFC फर्स्ट बैंक टूडेज आर आई थिंक top 3 कस्टमर्स में आता है बाय द साइज. पूरा बैंक में तमाम टीम्स के साथ हम ऑलरेडी काम कर रहे हैं. सो एज यू सॉ वी एंटर्ड इन फाइनेंशियल सर्विसेज, एंड इस बीच में क्या है, इन दिस जर्नी ऑफ 4-5 years लॉट ऑफ पीपल टोल्ड अस कि यार सारे सेक्टर्स ट्राई करो. वन कोचिंग इंस्टीट्यूट रीच्ड आउट टू अस एंड दे वर लाइक कि यार हम 5,000 रुपये पर मंथ का देंगे, एंड 5,000 रुपये पर मंथ इज नॉट अ स्मॉल अमाउंट. ठीक है चलेगा, आप पैसा दे रहे हो, बट देन उतने में वो 50,000 पर मंथ का काम एक्सपेक्ट कर रहा है बंदा. फिर कोई तो एक को लिविंग स्पेस की कंपनी थी, कोई रियल एस्टेट फर्म, ये सब छोटे मोटे कोचिंग इंस्टीट्यूट, ये सब फर्म्स हमारे पास आए. दे एंडेड अप वेस्टिंग आर टाइम एंड नॉट गिविंग मनी. सो तुमको याद होगा जो अपनी सेल्स टीम का हेड है, ही ट्राइड गोइंग टू ऑल ऑफ दीज कंपनीज, जाके मिल के आ रहा है लोगों से, टाइम वेस्ट कर रहा है. लास्ट में मैंने उसको बोला भाई तू क्यों टाइम खराब कर रहा है, तेरे पास येस बैंक है क्या? बोलता है नहीं. इंडसइंड बैंक है क्या? बोलता है नहीं. भाई इनके पास जाके बेचना यार. येस बैंक वाला बंदा पूछेगा कि तुम्हारे लाइक कोचिंग इंस्टीट्यूट वाला बैठा के बुला के पूछ रहा है और कहाँ इंप्लीमेंट किया है कोचिंग में, भाई नहीं किया है तो अरे यार फिर तो दिक्कत है, ये करके दो हम तुम्हें, हम पहले कस्टमर बन रहे हैं, हमें डिस्काउंट दो. येस बैंक पूछेगा कहाँ इंप्लीमेंट किया, भाई SBI किया है, कोटक किया, ICICI किया, आप बताओ और क्या चाहिए. इंडिया के 3 सबसे बड़े बैंक में मैंने कर दिया है, HDFC बचा है, बट बाकी बहुत बड़े 3 बैंकों में मैंने कर दिया है. आपको क्या जानना है, केस स्टडी जाननी है, ये लो. रेफरेंस चाहिए, ये लो. इन्फॉर्मेशन सिक्योरिटी चाहिए, ये लो. RBI कंप्लायंस चाहिए, ये लो. प्राइसिंग चाहिए, मेरे पास सब है. कोचिंग में मैं जा रहा हूँ या मैं ई कॉमर्स में जा रहा हूँ, मैं फार्मा में जा रहा हूँ, रियल एस्टेट में जा रहा हूँ, मेरे पास कुछ नहीं है, जीरो से चालू करना पड़ेगा. ये मेरे को उतना ही रगड़ेंगे जितना मेरे को SBI ने रगड़ा. सो दैट इज वाई I took a conscious call at that time कि यार एक काम करते हैं, सब बंद करते हैं, फाइनेंशियल सर्विसेज में बेचते हैं. एंड ये तो एक पार्ट था फाइनेंशियल सर्विसेज में. दूसरा बेनिफिट क्या मिला, यू सॉ कि बैंक से स्टॉक ब्रोकिंग, म्यूचुअल फंड, लाइफ इंश्योरेंस, जनरल इंश्योरेंस, उनकी NBFC, आम सब जगह हम रैपिडली एक्सपैंड कर गए. सी इन एनी टिपिकल एंटरप्राइज सेल्स मेनी स्टेक होल्डर्स आर इन्वॉल्व. एक होता है बिजनेस,
जिसको मतलब प्रॉपर धंधे से मतलब है. देन इज आईटी व्हिच इज टेक्निकल आर्किटेक्चर कम इंटीग्रेशन, इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी, डेटा ब्रीच ना हो जाए, बिजनेस आईटी, इंफोसेक, लीगल, अग्रीमेंट एंड पेपर वर्क, कंप्लायंस मतलब आरबीआई से कंप्लाई कर रहा है कि नहीं, फिनेंस, परचेज ऑर्डर इशू करना, इन्वॉइस क्लियर करना, प्रोक्योरमेंट जो कि प्राइस नेगोशिएट करेगा. ये कितने हो गए, 5, 2, 7 लोग हो गए. नाउ अब मैं आईसीआईसीआई बैंक के अंडर एक टीम के साथ मैंने काम किया, मैंने उनका एक लत से वट एवर क्रेडिट कार्ड के लिए कुछ सोल्यूशन चैटबॉट का लॉन्च किया. अब मैं पर्सनल लोन टीम के पास जाऊंगा, बोलूंगा देखो ये सब 7 चीज़ में से सब अग्रीड है, आप एक बिजनेस हो, बस आप प्रपोजल पे अप्रूवल दो, काम चालू कर सकते हैं, आपको बिजनेस केस लग रहा है, काम चालू कर सकते हैं. देखो ये आईटी वाले ने मेरा आर्किटेक्चर अप्रूव किया है, इन्फोसेक वाले ने प्रोडक्ट की सेफ्टी अप्रूव करी है, लीगल वाला मेरे से एनडीए सर्विस लेवल अग्रीमेंट सब करके बैठा है, कंप्लायंस मेरा आरबीआई गाइडलाइंस इवैल्यूएट करके बैठा है, फिनेंस मेरा ये परचेज ऑर्डर इन्वॉइसिंग और वेंडर ऑनबोर्डिंग करके बैठा है, और प्रोक्योरमेंट से मैं प्राइस नेगोशिएट करके बैठा हूँ. आप कुछ जस्टिफाई नहीं करना है, कोई आपको पंगा नहीं होगा कि यार एक एक से वापस जाओ, रामायण के राम से चालू करो, आप प्रपोजल पे साइन करो, हम काम चालू कर सकते हैं, आंख बंद करके आप साइन कर सकते हो, क्योंकि आपका बैंक दूसरी टीम सेम चीज़ मुझे इतने पैसे दे रही है. तो दैट वॉज अ बिग कम्फर्ट फॉर पीपल. सो वी एक्सपेंडेड वेरी रैपिडली विद इन दीज एंटिटीज. सो बैंक की पता चला कमर्शियल बैंकिंग, गवर्नमेंट बैंकिंग, इंस्टीट्यूशनल बैंकिंग, रिटेल बैंकिंग, प्राइवेट बैंकिंग, प्रिविलेज बैंकिंग, इंटरनल एचआर, रिक्रूटमेंट, एनआरआई बैंकिंग, सारी टीम्स हमारे पास धीमे धीमे आ गई. ये तो विद इन अ लार्ज एंटिटी वी आर एक्सपेंडिंग. एंड देन तुम्हारा सब्सिडरीज हो गई, बैंक से स्टॉक ब्रोकिंग, बैंक से म्यूचुअल फंड, बैंक से एनबीएफसी, बैंक से जनरल इंश्योरेंस एंड लाइफ इंश्योरेंस एंड सो ऑन एंड सो फॉर्थ. सो दैट इज वेयर वी सॉ कि यार ये तो मतलब दिस कैन बिकम अ बिग बिजनेस इन फाइनेंशियल सर्विसेज. व्हाई डू वी हैव टू वेस्ट आवर टाइम गोइंग टू अदर सेक्टर्स जहां पे मेरा टिकट साइज कम आएगा, मेरा एक्सपेंशन का स्कोप कम है, रेवेन्यू का स्कोप कम है, कस्टमर की और भी चिक-चिक है, दुनिया भर की चीजें हैं, प्रोडक्ट मार्केट फिट निकालो, यूज केस निकालो, क्यों करना है ये सब. सो इट वॉज मच ईजियर फॉर अस टू फोकस ऑन बीएफएसआई एंड दैट इज वेयर वी टुक द कॉन्शियस कॉल. नाउ यू मे आस्क यार अभी क्यों फिर बीएफएसआई के बाहर जा रहे हो. यार अब एक्सोटल मेरा काम करके दे रहा है, मुझे लीड जनरेट करने की जरूरत नहीं है. एक्सोटल के पास 7000 कस्टमर्स हैं, 55 to 60 कंट्रीज में सब स्प्रेड हैं. दे आर यूजिंग एक्सोटल, दे आर हैप्पी विथ एक्सोटल, दे आर ट्रस्टिंग एक्सोटल, एंड अब वी आर अ पार्ट ऑफ एक्सोटल, वी आर एन एक्सोटल कंपनी. सो इट बिकम्स मच ईजियर फॉर अस टू एक्वायर दीज कस्टमर्स. उनको जाके हमें फिर से वो पूरा ट्रस्ट सेल करना वो सब नहीं करना पड़ रहा है. भाई 10,000 का टिकट साइज है, कस्टमर बोल रहे हैं हाँ ठीक है कल से चालू करो, तो मेरे लिए काम आसान हो गया ना. फॉर अ 10,000 रुपीज टिकट साइज पर मंथ आई विल वॉन्ट कि मेरा सेल यू निकले विद इन वन आवर, विद इन वन डे. उसमें मैं 6 महीने का सेल साइकिल नहीं रख सकता हूँ. 5-6 महीने का सेल साइकिल है, मेरे को 1-2 लाख रुपए महीने का चाहिए, मेरे को आइडियली करोड़ रुपए साल का पोटेंशियल अपॉर्चुनिटी चाहिए, बट देन बैंक में वो इवेंचुअली बिल्डअप हो जाता है. बट मुझे एंट्री में ही 1-2 लाख महीने का चाहिए, तब मैं 6 महीने सेल साइकिल में लगाने को तैयार हूँ, अदरवाइज इट्स अ वेस्ट ऑफ टाइम. अभी एक्सोटल ने बोला कि यार हम तुम्हें रैपिड सेलिंग में हेल्प कर देंगे, वील हेल्प यू इन स्पीडिंग अप योर सेल्स साइकिल. वाई? बिकॉज दीज आर आर कस्टमर्स. सो नाउ वी आर एक्सपेंडिंग आउटसाइड फाइनेंशियल सर्विसेज ऑल्सो, एंड देर आर सम कस्टमर्स हु आर वेरी हैप्पी विद एक्सोटेल. सो दे डोंट केयर कि हमारा कोई यूज केस ऑलरेडी है कि नहीं सेम इंडस्ट्री में. दे आर सेइंग कि डोंट वरी, एक्सोटेल करके बैठा है, हम वी आर हैप्पी, तुम बनाओ, हम एक्सपेरिमेंट करने को तैयार है. नहीं चलेगा कोई बात नहीं, वी आर हैप्पी टू स्पेंड मनी विद यू इन एक्सपेरिमेंटिंग एंड फिगरिंग इट आउट. तो ट्रस्ट जो है ना वो सॉल्व हो चुका है एक्सोटेल के एक्विजिशन से. And this is one reason why we got acquired by Exotel. It made sense because they have done all the hard work to build trust of 7,000 customers. Humko dobara wo zero se nahi banana hai. So that's how the BFSI journey, and now expanding to all domains. Cool. Yeah, I think this was a pretty comprehensive answer. So that this covers most of the things, I guess. Right. What is a lesson is that you should try to find out what not to do. Right, as both of us are engineers, as engineers, one superpower we have, all of us have, is ki we can do anything and everything. And you know, this superpower can turn into biggest curse. Why? Because you end up doing nothing. Sab kuch try karne ke chakkar mein aap kuch nahi karte ho. So strategy, one of my mentors used to say ki your strategy is not about the 98 things you or 100 things you can do. It's about the 2 things that you end up deciding to do and 98 things you decide not to do. आप कर सकते हो बट आप नहीं करोगे, वो कौन सी 98 चीज़ें, दैट एक्चुअली स्ट्रैटेजी. सो यहाँ पे हम सब कुछ कर सकते थे, वी वुड हैव बीन किल्ड बाय द कॉम्पिटिटर्स. आज वन ऑफ आर बिग कॉम्पिटिटर्स देयर सीईओ, आई इंटरेक्टेड विथ हिम एंड ही टोल्ड कि यार बीएफएसआई तुम्हारा इतना स्ट्रांग है, हम जहाँ जा रहे हैं हमें तो कॉग्नो का नाम पहले से आ रहा है, तो हमने गिव अप कर दिया है. हमने हमारे बंदों को बोला तुम बीएफएसआई बेचो ही नहीं, टाइम वेस्ट है, क्योंकि जहाँ जा रहे कॉग्नो बैठा हुआ है. In one of the banks, when which we onboarded for a large contract recently, their EVP is telling me, 4 अलग अलग बैंक वालों ने मेरा मेरे को तुम्हारा रेफरेंस दिया है. एंड आई एम लाइक वाओ,
दैट्स गुड बिकॉज माई कस्टमर्स आर हैप्पी एंड ही वॉज आफ्टर देयर टेक्नोलॉजी टीम की यार इस वेंडर को तुम डेफिनेटली ऑनबोर्ड करो, मेरे को इसका इतना स्ट्रॉन्ग रेफरेंस मिल रहा है, मस्ट दे मस्ट बी डूइंग समथिंग गुड. उसने अपने एक्जिस्टिंग वेंडर को रिप्लेस करके हमको लगाया है, वो हाथ धो के पीछे पड़ा था क्योंकि उसको हमारे इतने रेफरेंसेज आए. दे हैव गिवन अस द लार्जेस्ट कॉन्ट्रैक्ट इन द हिस्ट्री ऑफ आर कंपनी. एक्सोटेल का सेकंड लार्जेस्ट कॉन्ट्रैक्ट है. या या आई थिंक ओके सो एज वी आर टॉकिंग अबाउट कॉम्पिटिटर्स नाउ सो हैव वन क्वेश्चन. सो बेसिकली जब यू कॉन्शियस डिसीजन था ऑफ लाइक हैविंग मोर एंड मोर बीएफएसआई कस्टमर्स, सो डिड नॉट फील लाइक कि कॉम्पिटिटर्स हैं जो बहुत सारे इंडस्ट्रीज में हैं तो दिक्कत आ सकता है, लाइक दे माइट लाइक pose a serious threat or competition? Yeah, see, so I don't think so. I will give a very raw example, which I give in all the college lectures they invite me to. If I am trying to impress a girl, which was you, of course, I will focus on the girl rather than other boys who are chasing that girl. Right? मेरे को ये देखना है बंदी को क्या चाहिए लाइफ में, rather than कि बाकी बंदे उसको क्या दे रहे हैं. So that is the same thing. To me, customer is that bandi. I have to make sure what customer wants is what I deliver, and I don't care ki competitor kya de raha hai. Aaj bhi main koi competitive analysis mein interested nahi rehta hu. Mere customers jo hai mujhe samne se feedback dete hain. My ears are open to them ki yaar batao aapko kya chahiye, and that according to me is the biggest competitive advantage I have. Wo jo bolte hain hum bana ke dete hain unko at the end of the day. So people are happy. You know, large part of our business happens because people move companies. Jo Madhi sir ka maine tumhe bataya, ICICI bank ka CTO becomes IDFC First bank ka COO, and we get business. Why? Because he has trust. Unko pata hai as it is. So I remember when we met him, when he called me, September 2019 ki baat hai, when he called me. Vaidyanathan sir jo hai, who's the CEO of IDFC First bank. मतलब लिटरली क्या हुआ, मधि सर ने सीधे सीधे वैद्यनाथन सर जा रहे थे उनको बुला लिया, संजय नारकर सर जो उनके सीटीओ जा रहे थे उनको बुलाया, हमें धंधा दे दिया, बोला कि कल से काम चालू करो. सो दैट इज़ अ ट्रस्ट ऑफ ट्रस्ट वी हैव बिल्ट विद आवर कस्टमर्स, एंड सो वी गेट अ लॉट ऑफ बिजनेस व्हेन दे मूव कंपनीज. इट लाइफ बिकम्स मच ईजियर फॉर अस. मतलब बहुत सारे लोग हैं यार, कोई कोटक सिक्योरिटीज़ का बंदा किसी और स्टॉक ब्रोकिंग फर्म में जा रहा है बिजनेस मिल रहा है, वहाँ से कोई और कहीं जा रहा है बिजनेस मिल रहा है. सो वी हैव बीन गेटिंग अ लॉट ऑफ बिजनेस जस्ट बाय पीपल मूविंग अराउंड विद इन द इंडस्ट्री. Okay, so this was very interesting, Aman. So I think the few takeaways for everybody who watches this video is focus on the customer. Don't spend a lot of time evaluating the competitors and right. seeing ki kya hai. Matlab, customer is the main thing to focus on. Yeah, main stakeholder to focus on. And I think persistence, that is like of course the most important thing. And lastly, I would say focus. Yeah. Focus, yeah. So focus on solving a big pain point for a small customer segment. As Paul Graham says, ki, be a big fish in a small pond and don't be a small fish in a big pond. So, yahan pe BFSI obviously is a big pond in itself, but we were solving a big problem for them due to which our customers are happy. And if you talk the overall sea of, overall ocean of all the sectors where chatbots and conversational AI can be used, BFSI is a small pond in that sense, right? But we became big in that small pond. I think that is the best strategy to expand your business and then replicate it to other sectors. Yeah. Cool. Thank you so much. I hope you guys found this video useful. By the way, I just got an analogy for maine jo bataya. If you have a problem in your life, a medical issue, will you go to which type of doctor? You'll probably go to general physician. But let's say you have a specific problem in your eye, you will go to an ophthalmologist, which is eye specialist. If you have a heart problem, you'll go to cardiologist. So cardiologist, for example, makes a lot of money compared to typical general physician. I'm sure there will be general physicians making a lot of money, but if you say a very specialized cardiologist solving a specialized problem of the heart, they charge far more compared to a general physician who's curing your cough and cold or whatever, headache for example. So try to become a cardiologist for your customer. How do you solve their biggest pain point, which are impacting their survival? And that's when you will be far more valuable for them. So that's it. Thank you so much, everyone. We'll come back with more videos soon.